खबर शामिल करते हैं। यूनान के शहर एथेंस में पहली बारिश, गर्मी का जोर टूट गया। यूनान की महकमा मौसमियात की जानिब से अगले कई रोज तक मौसम ठंडा रहने की पेशगोई। यूनान से मजीद जानते हैं समील टीवी के ब्यूरो चीफ शबीर घुमन से। जी शबीर, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, यूनान में बहुत ज़्यादा गर्मी की वजह से यूनान में पहली बारिश और गर्मी का जोर टूट गया। साथ साथ ये भी मैं आपको बताता चलूँ, यूनान की महकमा मौसमियात ने कई रोज़ तक मौसम ठंडा रहने की पेशगोई कर दी। जी शबीर, तफसीलात से आगाह करने का शुक्रिया।